अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू फैमिलीज किचन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही यूनिक और डिफरेंट सी कलेजी की रेसिपी, जो कि आई एम श्योर कि ना तो आपने कभी देखी होगी और ना ही ट्राई की होगी। क्योंकि इस कलेजी की खास बात ये है कि इसी के मसाले से हम तैयार करेंगे मसाले वाले नान, जो कि इस कलेजी के साथ बहुत ही मजेदार लगते हैं। और जो लोग कलेजी शौक से नहीं खाते, ना सिर्फ वो उसको शौक से खाएंगे बल्कि बार बार आपसे फरमाइश भी करेंगे। तो किस तरह से हम ये मजेदार सी कलेजी रेडी करने वाले हैं, तो चलिए फिर जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कलेजी का मसाला रेडी करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर हाफ कप जितना ऑयल ले रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे 2 बारीक कटे हुए टमाटर। अब इसमें हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर 1 टीस्पून जितना नमक डाल रही हूँ। आप लोग टू टेस्ट ऐड करिएगा। 1 टीस्पून इसमें डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च। 1 टीस्पून ही डालेंगे हम कुटी हुई लाल मिर्च। हाफ टीस्पून इसमें हल्दी ऐड करेंगे। 1 टीस्पून जितना ही इसमें भुना हुआ कुटा हुआ जीरा डालेंगे और हाफ टेबल स्पून जितना इसमें मैं धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसलिए इसको थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और मसाले को हम तब तक भूनेंगे कि जब तक जो है टमाटर अच्छे से मैश ना हो जाए। उसके लिए हम इसको इस तरह से प्रेस करते रहेंगे टमाटरों को, ताकि ये अच्छी तरीके से मैश हो जाए। तो मसाला यहाँ पर अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे कलेजी यहाँ पर मैंने आधा किलो ली है और उसी के साथ मैंने यहाँ पे थोड़े से दिल लिए हैं और इनके मैंने छोटे छोटे से पीसेस कट कर लिए थे। दिल यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आप लोग चाहें तो ऐड करें, वरना फिर इसको स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1.5 टेबल स्पून जितना लहसुन अदरक का पेस्ट और इन दोनों चीज़ों को मसाले में हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और तकरीबन 7 से 10 मिनट के लिए हम कलेजी को कुक करेंगे। हमें इसको ओवर कुक नहीं करना है, वरना कलेजी जो है वो सख्त भी हो जाएगी और इसमें से हीक भी आना स्टार्ट हो जाएगी। और कलेजी की हीक ख़त्म करने के लिए इसको वॉश करना भी बहुत अच्छे से ज़रूरी होता है। तो उसके लिए आप इसको नमक और हल्दी लगा के भी थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं, या फिर इसको दूध में भिगोकर भी थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं और उसके बाद इसको पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लें, तो भी इसकी हीक ख़त्म हो जाएगी। और कलेजी में हम पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। जो कलेजी का अपना पानी होगा वही इसमें से निकलेगा और उसी में ये कुक होगी। तो तकरीबन 10 मिनट्स हो चुके हैं कलेजी को कुक करते हुए। तो यहाँ पर हम फ्लेम को लो करेंगे और इस स्टेज पर हम नान लेंगे और ये जो कलेजी का मसाला है ये नान पर हम अच्छी तरह से लगा देंगे। और इसी तरह से हम एक एक करके सारे नान पर इस तरह से मसाला लगाते जाएंगे। बहुत ही मज़ेदार ये मसाले वाले नान लगते हैं इस चटपटी सी कलेजी के साथ। आप लोग चाहें तो चपाती भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नान के साथ ये कलेजी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो नान पर मसाला लगाने के बाद कलेजी थोड़ी सी ड्राई हो गई है, तो इसलिए मैं यहाँ पर 1 to 2 टेबल स्पून जितना ऑयल ऐड कर रही हूँ और उसी के साथ इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डालेंगे और इसको मज़ीद आधा मिनट के लिए भूनेंगे। आप लोग चाहें तो इसमें मज़ीद स्पाइसेस भी ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पर। तो बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी सी हमारी कलेजी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम इसको सर्व किस तरह से करना है कि सबसे पहले हम नान रखेंगे मसाले वाले और उसके ऊपर हम इस तरह से कलेजी को डालकर सर्व करेंगे। तो आप इस स्टाइल से ज़रूर कलेजी को बनाइएगा। आई एम श्योर कि इसका यूनिक, डिफरेंट और मज़ेदार सा टेस्ट आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इफ़ यू एंजॉयड दिस रेसिपी, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कुक विद मी।